recorded. Call recording has now ended. हेलो दोस्तों, मैं हूं आलोक। दोस्तों, ये साउंड आपने कभी ना कभी तो सुना ही होगा जब आप कभी किसी का कॉल रिकॉर्डिंग करने के लिए ट्राई करते होंगे। जी हाँ दोस्तों, कॉल रिकॉर्डिंग तो होगा, लेकिन आपको एक बीप साउंड आएगा कि आप किसी का कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं या आपका कॉल किसी ने रिकॉर्डिंग कर रहा है। ओके, तो दोस्तों, जब से गूगल डायलर और एंड्रॉयड 12 आया है तब से ये प्रॉब्लम चालू हो रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, जिस ट्रिक के माध्यम से आप किसी की कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और आपका भी वो जो बीप साउंड नहीं आएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, बस एक सिंपल सा ट्रिक है। आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर में। गूगल प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे एक ऐप है जिसका नाम है TTSELX या TTXX। सर्च करने से वो पहला जो एप्लीकेशन आएगा वो आपको डाउनलोड करना है, TTSLEXX। इसको डाउनलोड करने के बाद जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपको दो ही ऑप्शन आएगा। एक प्रीफर्ड इंजन, यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा। प्रीफर्ड इंजन में क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन जो आएगा, इसमें TTSLEXX को आप क्लिक कीजिए और इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद बस आप एप्लीकेशन को क्लोज कर दीजिए। पूरा जितने भी सारे एप्लीकेशन है सबको क्लोज कर दीजिए। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको जाना है आपकी फ़ोन की सेटिंग में। ओके, तो फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है और बस आपको ढूंढना है आप मैनेजमेंट किधर है। आपस को जाना है और आप इसमें आप मैनेजमेंट को जाना है। तो आप मैनेजमेंट पे यहाँ पे एक सर्च बार है, यहाँ पे सर्च कीजिए फ़ोन, जो कि आपका डायलर है, गूगल डायलर। फ़ोन सर्च करने के बाद वो एक आइकन आ जाएगा फ़ोन, उसको आप क्लिक कीजिए। वो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे डाटा, स्टोरेज डाटा, कैच सब कुछ है। यहाँ पे दोस्तों मैं मेरा क्लियर कर चुका हूँ। आपको बस यहाँ इसका डाटा और कैच को क्लियर करना है। क्लियर करने के बाद इस एप्लीकेशन को आप क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आप अगर किसी को भी फ़ोन करते हैं, दोस्तों याद रहे पहला कॉल का साउंड आपको आएगा कि हाँ ये कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, पहला कॉल। उसके बाद जितने भी सारे आप कॉल करेंगे किसी को भी रिकॉर्डिंग का बीप साउंड नहीं जाएगा और नहीं अलर्ट आएगा। आप ट्राई करके देख सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि आपकी दोस्तों में भी ये वीडियो हेल्प हो सके। और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक थैंक यू।